क्या आप जानते हैं कि लोग खर्राटे क्यों लेते हैं? जब हम सोते हैं तो हमारे गले और नाक की मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं। इस वजह से हवा का रास्ता संकरा हो जाता है। जब हवा जोर से इस संकरे रास्ते से गुजरती है तो आसपास के टिश्यू कंपन करने लगते हैं और यही कंपन खर्राटों की आवाज़ बन जाता है। मोटापा, ज़्यादा थकान, शराब पीना, पीठ के बल सोना या नाक बंद होना, ये सभी खर्राटों की बड़ी वजहें हो सकती है। लगातार खर्राटे लेना स्लीप एप्निया जैसी गंभीर बीमारी का संकेत भी हो सकता है।